हां जी 27th क्लास गुड इवनिंग ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਅੱਜ ਆਇਆ ਹੈ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ 22th ਮਨਥਲੀ ਪੇਪਰ ਹੋਣਾ ਮੈਥ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਕਿ ਕੇਰੇ ਬੇਸਡ ਆ ਮਿਸ਼ਨ ਸਮਰਥ 3.0 ਦੇ ਬੇਸਡ ਹੈ ਓਕੇ ਬਈ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ

फस्ट क्वेश्चन सब तो छोटी संख्या दसो सब तो छोटी संख्या दसो और द समॉलैसट नंबर इन द गिवन नंबर ओके बड़े को नंबर कि आप देखा को पांच सात आठ एक तो देखो जी इना चो सब तो छोटा नंबर कि तो देख के सोच के समझ के फिर ऑप्शन लिखना ठीक है जी लिखना कि हूँ मान लो तीन स्टार्ट किया लिखोगे पार्ट ए ठीक है जी फस्ट क्वेश्चन फर्स्ट काेक्ट है फोर्थ तो करेक्ट है फोर्थ फस्ट का ओके जो फोर्थ है जो फोर है ना वो इदा लिखी है इतने जो सिक्स पाया हुआ इन्होंने एक मिनट ए गलती है ए ना जो सिक्स है फोर ए लिखीद ओके बैके जरा लिखोगे फर्स्ट क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन सही है

ठीक है असं क्लास कियाई है तो साढ़े को लेकिन ना नंबर बनता दो सौ सत्तर दो सौ सत्तर इतने लाई करता पैया ओके जी थर्ड हूँ मैं इतने जो लिखागी मैं कि लिखागी सैकंड की सही है सैकेंड का थर्ड ऑप्शन सही है थर्ड कि आंसर है दो सौ सत्तर आंसर है ठीक है तो या कला आंसर लिख दो या दोनों चीज़ें लिख दो या ऑप्शन दस दू तो जी कि थर्ड क्वेश्चन देखिए जी थर्ड क्वेश्चन तीलिया ने सही गिनती दसो लॉबे कहेंडा वह जरा वह सारा थोड़ा तो बंडल होगा ना ये सौ तीलिया पड़ा उसको छोटा बंडल होगा उस तो दस तीलिया और इत सिर्फ एक तीली जी एक तीली है वह एक दस तीली है ठीक है तो इतने थोड़ी करेक्शन कर लेंगे हम सिंगल तीलिया देखो कलिया कलिया किनिया दो तीन चार पांच। सिंगल तीलिया ये सारिया तीलिया मिला के किनिया बन गई जी पांच तीलिया बन गई अच्छा जी आ दस दस दिया तीलिया बे थोड़े ज्डे बंडल तो दस दीलियां दस तीलियां हो गया दस तीलिया हो नंबर बहुत सौ पी इन इतनी भी सौ पी होना हो गया तीन सौ है ना तो बन गया जो मैं पूरा विस्तृत रूप लिखा एक्सपेंडिड फॉर्म लिखा तीन सौ प्लस भी प्लस तो मेरे को नंबर कि बन गया जोड़ो बाद तीन सौ पच्ची तो देखो जी तीन सौ पच्चीस ऑप्शन है आ ऑप्शन तीन सौ पच्ची है हरेक इन फोर्थ ऑप्शन बनाया होया चलो ठीक कर ध्यान रखियो ओके भाई नैक्सट देखो जी नैक्सट फोर्थ क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन है चार सौ पैंती दे अंक तीन का स्थानक मुल दसो जी ओके जी चार सौ पैंती पेपर फोल्डिंग एक्टिविटी भी किया हो फिर जो खोलते हो तो इतने कि दिखता प्लस फिर की दिखता है जीरो फिर दिखता तीन

संख्या चढ़ते क्रम से लिखो असेंडिंग ऑर्डर च लिखो असैंडिंग ऑर्डर सब उसको उसको नंबर एदा न तो ये देखो जी सब तो छोटा पहला सब तो छोटा मैं दिख रहा है थर्टी फाइव पैंती आ देखो पैंती सब छोटा है फिर उसको वाला चाली है फिर उस चौंठ है फिर उस वा सत्तर है फिर उस वा नब्बे है ठीक अच्छा जी देखो इतने चौंहट इतना चाली तो स्टार्ट आ दोनों ऑप्शन ली ए कोई नी वाली भी नहीं है इतना पैंती है पचाली है फिर चौंह है पचहत्तर है फिर नब्बे है बिल्कुल मैच करता पाया करो टेक ठीक लॉ जी नैक्सट देखो नैक्सट है पैटर्न तो समझ के खाली थाना भरो लॉ जी थोड़ा जो क्वेश्चन पेपर है ये बहुत सिमिलर है जस्ट पार्ट है ना बहुत सिमिलर है अठवीं कलास दे के पेपर पैंती पताली पचवंजा और इतने कि

अठवा सवाल छिहत्तर रुपए कि सौ पैसे इन्ना भी पता है के पता हो वे, करी दी, गुना करी तो छिहत्तर गुना सौ कर लो तू तो सिर्फ छिहत्तर एक ना गुना करनी छत्तर रकम छिहत्तर मगर दो जीरो ऐसा च आ गई तू के उत्तर मैच कर पावे छिहत्तर सौ वाला जो कि थर्ड ऑप्शन तीजे ऑप्शन ओके बैठ अच्छा जी उस तो देखो जी ती तीन अंक स्टार्ट होंगे सौ तो देखो एक दो तीन अंक चलो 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 चले, चले, कि पहुंच जाते हैं ट्रिपल नाइन पहुंच जो हैं पहुंच जाते हैं ट्रिपल नाइन है सौ है तो सौ सब तो की होगी आ छोटी संख्या तीन अंक वाली सब तो वीडी दो, नहीं दो अंक तो तुर्ण, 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 की संख्या दो अंक दस तो नंको पता करो अंक चाहिए सौ नीडिवे गुणा कर दी और उत्तर कि आ गया नड़िन्वे सिर्फ एक न गुणा करनी नडियनवे आ दो जी पिछे ऐसा चला तो उत्तरा गया नवे ने सौ मैं किसी भी नहीं मारते पे ठीक है हाँ, पर मैं तो लो जिदा होना देखो को जी ओके सब तो पहला देख जी हों के जी समॉल के समोल जी हों ठीक है जो समॉल के है किलो और जो कैपीटल के है ये है सिंबल कैलवेन का ठीक है शॉर्ट केन कैपीटल के निको इतने की आना समॉल के जी समॉल के फिर जी आना ठीक है जी थी? सत किलोग्राम से सात सौ पचास ग्राम कहता पाया बराबर हम सू पता बराबर की लिखना ऑप्शन देखो इतने भी किलोग्राम इतने भी किलोग्राम इतने भी किलोग्राम इतने भी किलोग्राम है किलो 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 ना हूँ तुम्हें सवाल आ वाला सवाल देख एक अंदाजा तो होना के मूहरे चार आना है ना उत्तर चार आना पिछले दे चार नहीं है अलिमीनेशन मैथडा तीनों की कर दलिनेट कर दिते तीनों क्ड दिते एक ऑप्शन लिया जो सही हो सकता है हम प्रूफ देखो चार किलोग्राम चार किलोग्राम किलो किलो तो सात सौ किलो भाग कर देंटो कटी गई पत्र बटा सौ हूं आटे चो जीरोना दो स्थान छो चार जमा दोस्थान छड़ दो, स्थान दो पांच भी सा, छता सत्त भी छत्ता इतने मूहे दशम लाया नाल की लाया जीरो हूँ चार जोड़ना किड़ूंगे चार

सब तो पहले शेड पोर्शन किन्न कि तीन तहूँ पता है जी होंगी है लिखी है अंश विच लिखी दिखी दोटल भाग एक दो तीन चार सत्त अठ कि अंश कि चार पंच छे टोटल तो तिना की गल हो रही तो उत्ते आ गए छे हेठ आ गए हम लोग कोई बच्चा कहें मैं तीन बड़ा छे के एक बड़ा दो लिख दता है ठीक है, है। तू जिद अच्छा लगेगा करके आच्छा जी हम आ जरा ग्यारवें सवाल गया है ना ग्यारहवें सवाल तो ना सा पता के स्टार्ट हो गया पार्ट बी स्टार्ट हो गया एक आरहवें पार्ट को साठ बी स्टार्ट हो गया जो दो नंबर ऑप्शन नहीं हल करना ओके okay, भी बारह क्वेश्चन देखो बारवान क्वेश्चन भी अभी हल तुका नहीं मारा पूरा लिख के सॉल्व करा एक संताली गावान ने तीन सौ उसे किन्ने पशु हो ला जी बड़ा सौखा अस लिखिया गाव ठीक है जी गाव कि ने ते कोताली ओके फिर मझा कि ने मझा हैवे ओके फिर होकर पशु भी लिया किन्ने हो गए एक सौ चौवी हम को कि पशु है सारे ना तुसी की कर दूंगे? टोटल इतनी हो गए हांसल दस बारह सोलह इतना किन्ने टोटल पशु हो गए एनिमल हो गए उन्होंने कट के करना ठीक है एमसीक्यू नहीं है पूरा कटके करना अच्छा जी थर्टींथ क्वेश्चन राजूलो पचहत्तर डेस्क हैं खराब या मुरत होने गए मैं खराब लिख दिनी है ठीक है खराब किन्नेताई जिन्हों की मरम्मत होने वाली है बाकी जो भी बाकी वर्ड आंदा अं की करते हैं माइनस करते हैं पंद्रह जो सत्त गए अठ इ छे छिया दो गए चार इतने एक तो कि गुड कंडीशनज है जिन्हें बैठ सकते हो एक सौ अड़ताली अच्छा जी नैक्सट देखो जी नैक्सट है चौदवा क्वेश्चन ये सारे क्वेश्चन भी ना तो अठवीं क्लास के पेपर वर्गे है हरप्रीत को अठ सौ काहठ पेन जेकर पेन उन्हें सत्त दोस्तों में वंडने जो भी ज्यादा चीजा होना दोस्त मित्रा वंडना हो फटाफट जिन्हिया चीजा कर साते कम, साते ना तो 14, दो, तो एक एक कर दो, ठीक है एक बच बच गया गया तो फिर दोस्तों किन्ने पेन दिते पेन दते सौ तेईस कभी खत्म ही नहीं होने उन्होंने छेवीं सतमी अठवीं हो, सत्थ सत्थ हो जानी है लो भाई पंद्रव सवाल देखो वेरी इंपोर्टेंट पंद्रवें सवाल सवाल है ना जो इधर सवाल पेन छोटी दिमाग क्लास दस दी जो छोटी पिन ली हो सब तो पहला तो तो की चेक करी होंगे बिलकुल ठीक हर हर की है इतने सारे बराबर जो हर बराबर है अदम नहीं ला ठीक है जी हर बराबर है अंश चेक करना जरा अंश वो सब तो वड्डी पेन जंश छोटा ओ सब तो छोटी पेन के अंश सब तो वड़ा? ए देखो एक चार एक सत्त एक पांच एक दो सब तो वड्डा सात तो सात वड्डा नौ सब तो वे पेन ते दो सब तो छोटा अंश है तो दो बटा नौ की है सब तो छोटी पेन तो ये यह तो पेपर ठीक है जी जी ग्रुप आया तो होपो तो बहुत अच्छी तैयारी करोगे के प्रैक्टिस बुक आई हुई वर्क है वर्कशीट्स वर्क करो जो भी एक्सट्रा मटीरियल मैम या सर तुम प्रोवाइड करते हैं जरूर देखो उन्होंने गल्ध सुनो बोर्ड से जो कराते हैं वो जरूर नोट डाउन करो अपनी अपने नोट्स बनाओ ओके जी फिर मिलते हैं